अगर आपको भी मेरी तरह नज़ला ज़ुकाम या गला ख़राब है तो ये ट्रेडिशनल पंजाबी ड्रिंक जिसे बेसन का शीरा बोला जाता है इज़ डेफिनेटली फॉर यू। बहुत ही डिलीशियस और कंफर्टिंग ड्रिंक होता है और इसे पीने के बाद आप बेटर फील करेंगे। सिंपल सी रेसिपी है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने 1 चम्मच देसी घी का लिया और इसको अच्छे से गर्म कर लिया है। अगर देसी घी ना हो तो आप लोग ऑलिव ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें 1 चम्मच जो चने हैं वो ग्राइंड किए हुए डाल देंगे। अगर आप लोगों के पास चने नहीं हैं तो आप 1 चम्मच बेसन का भी डाल सकते हैं और इसे हम अच्छे से भून लेंगे। जब इसमें से अच्छी सी खुशबू आने लगे तो इसमें दूध शामिल कर देंगे। तकरीबन 1 मिनट हो गया भूनते हुए और खुशबू बहुत अच्छी सी आने लग गई है। अब हम इसमें दूध शामिल कर देंगे। दूध शामिल करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो चने थे उसकी गुठलियां ना बने और अच्छे से मिक्स हो जाए। अब हम इसमें क्रश किया हुआ ड्राई फ्रूट डाल देंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक चुटकी के करीब हम इसमें हल्दी पाउडर शामिल कर देंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा अदरक डाल देंगे। ये बेसन का शीरा बहुत ही मजे का बनता है। अगर किसी का गला खराब है तो वो पिए, उसे फौरन ही आराम आ जाता है और बहुत ही बेटर फील करता है। चम्मच की मदद से इसे हिलाते जाएंगे और थोड़ा सा थिक होने तक पका लेंगे। अब हम इसमें थोड़ी सी चीनी शामिल कर देंगे। आप लोग शहद भी डाल सकते हो। अगर किसी को शुगर है तो वो स्किप भी कर सकते हैं। चीनी हम सबसे लास्ट पे डालेंगे क्योंकि चीनी डालने से ये ज्यादा नीचे लगेगा। तकरीबन ये रेडी हो चुका है। अब हम फ्लेम ऑफ कर देंगे। थोड़ा से ऊपर बादाम क्रश किए हुए स्प्रिंकल कर देंगे। ये बहुत ही मजे का बना था। आप लोग भी इसको जरूर ट्राई करना। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की ये रेमेडी आपको बहुत ही पसंद आएगी। आप लोग भी इसको जरूर ट्राई करना और फीडबैक जरूर देना। जो लोग मेरे चैनल पर नहीं हैं वो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचे। इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर हाजिर होंगी। तब तक के लिए मुझे और मेरी फैमिली को अपनी दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।